दोस्तों, आज हम इस वानी की मोटर की रिपेयर करेंगे। ये मोटर जाम है और इसका प्रेशर भी कम है। इसके हम बेरिंग को निकालेंगे और उन्हें लुब्रिकेट करेंगे। उसके लिए आपको सबसे पहले इसके पीछे का जो पंखा होता है इसे निकालना होता है। यहाँ पर एक पिन होती है, उसे आप निकालें। आप ज़्यादा जोर न लगाएं क्योंकि इससे आपका पंखा भी टूट सकता है, इसलिए धीरे धीरे निकालें। आप किसी कील का प्रयोग कर सकते हैं। उस कील को रखकर दूसरी ओर से हल्का से हथौड़ी से ठोकें। ज़्यादा जोर से मत ठोकिएगा कि आपका पंखा ही टूट जाए। और उसके बाद इस पिन को निकालिए और पंखे को उठा दीजिएगा। ऐसा करने के बाद आपको यहाँ पर 3 नट मिलेंगे। ये स्टड पर लगे हुए, इन्हें आप चाबी से या प्लास से खोल लीजिएगा। और इन्हें खोलने के बाद आपको इसका जो बैक कवर होता है इसे हटाना होता है। इसे हटाने के लिए आप इस पानी वाली मोटर को सीधा रखें ज़मीन पर और हथौड़े से इसकी शाफ्ट पर हल्के से मारें। ज़्यादा जोर से मत मारिए कि आपकी शाफ्ट मुड़ जाए और ख़राब हो जाए। आप लकड़ी का प्रयोग कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने इसके स्टार्टर को लग कर दिया है और अब मैं इसका ये जो बेरिंग है इन्हें निकाल लूँगा और लुब्रिकेट करूँगा। अगर आप चाहें तो इस बेरिंग को निकाले बिना भी लुब्रिकेट कर सकते हैं। इसका तरीका आपको वीडियो में पता चल जाएगा, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। अब मैंने पुलर को शाफ्ट पर लगा दिया है और ये बेरिंग को काफ़ी आसानी से रिमूव कर देगा। ये जो पुलर होता है ये मार्केट से मिल जाता है। ये करीब 180 रुपये में आया है। ये काफ़ी बढ़िया पुलर है और बेरिंग को आराम से निकाल देता है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी बेरिंग ख़राब ना हो तो किसी जुगाड़ में पड़ने की जगह इस पुलर को ले लें और अपने घर पर रखें और छोटे मोटे कामों में ये आपकी काफ़ी मदद करेगा। अगर आप जुगाड़ लगाएंगे तो आपके बेरिंग है वो डैमेज हो जाएंगे, पर बेरिंग निकल तो जाएंगे पर वो डैमेज हो जाएंगे, जिससे आपकी मोटर बाद में बहुत ज़्यादा आवाज़ करेगी और उसके साथ पर आपको नया बेरिंग भी लेना पड़ेगा। आप देख सकते हैं ये बेरिंग निकल चुका है। अब मैं इसके ऊपर ये जो सील लगी है लोहे की इसे निकालूंगा। इसे निकालने के लिए मैं इस कील का प्रयोग कर रहा हूँ। मैं इस कील को यहाँ पर हल्के से चोट मारूंगा और इसमें एक छोटा सा छेद कर दूंगा और उसके बाद मैं इसी कील से उसमें दबा दूंगा और ऊपर की ओर इस सील को उठा दूंगा। अब आप देख सकते हैं इस बेरिंग में हम ग्रीस भी लगा सकते हैं और तेल भी। मैं इस बेरिंग में थोड़ा तेल लगाऊंगा। ये मैंने सिरिंज में तेल भरा हुआ है। ये गेयर ऑयल है जो स्कूटर्स में यूज़ किया जाता है, एक्टिवा और दूसरे गेयरलेस स्कूटर्स में। मैंने इसमें थोड़ा भर दिया है। इसे भरने के बाद मैं इस पर ये इसकी सील है वो लगाऊंगा। मैंने इसे ख़राब कर लिया है सील को। आप थोड़ा ध्यान से खोलें ताकि यह जो सील है ये ख़राब ना हो और दोबारा आसानी से लग जाए। अगर ये ख़राब भी हो जाए तो आप इसे ठीक भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको इसमें जो चिब पड़े हैं इन्हें निकालना होगा और ये ठीक हो जाएगी। इसलिए आप इस सील को उतारते समय ध्यान से उतारें, जिससे इसमें ये जो चिब पड़े हैं ये ना पड़े। अब आप कपड़ा लेकर इसकी शाफ्ट को भी साफ कर लें, जैसे मैं कर रहा हूँ ऐसे। इससे इसके ऊपर से सारी गंदगी निकल जाएगी।
अब मैं आपको बताऊंगा कि बैरिंग निकाले बिना कैसे आप ग्रीस लगा सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने कील लेकर इसका जो वो था ना सील बैरिंग की, उसे निकाल दिया है। और अब कपड़े से मैं इसे साफ़ करूँगा। साफ़ करने के बाद मैं यहाँ पर भी गियर ऑयल लगा दूँगा और वापस सील को लगा दूँगा। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और साथ ही अगर मन में कोई सवाल है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आप इसे अच्छे से साफ़ कर लें, जितना ज़्यादा ये साफ़ होगा उतनी ही आपकी मोटर की लाइफ बढ़ जाएगी। चाहे कोई भी मोटर हो, पानी वाली मोटर हो, कोई भी मोटर हो, चाहे किसी वॉशिंग मशीन की मोटर हो, उनमें अगर आप खोल कर साफ सफाई करेंगे तो वो काफ़ी बढ़िया वर्क करती है, नॉइस भी नहीं करती और उसकी जो ज़िंदगी होती है लाइफ टाइम वो काफ़ी बढ़ जाता है। आप देख सकते हैं ये कुछ जाम है। अब मैं इसमें तेल डालूँगा और ये आगे से काफ़ी ज़्यादा अच्छा चलेगा। आप देख सकते हैं अब मैं इसमें तेल डाल रहा हूँ। मैंने इस सिरिंज का प्रयोग इसलिए किया है क्योंकि आप अगर सिरिंज यूज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छी तरह से तेल डाल सकते हैं बिना इधर उधर तेल को गिराए। पर्टिकुलर स्थान पर आप तेल लगा सकते हैं। इसे लगाने के बाद हम इसकी सील को लगा देंगे। आप देख सकते हैं ये आगे से ज़्यादा अच्छी तरह से घूम रहा है। इसके में जो जाम था वो आगे वाले बैरिंग जाना था। तेल लगाने के बाद ये काफ़ी बढ़िया घूमने लगा है। आप देख सकते हैं ये काफ़ी बढ़िया घूम रहा है। अब हमने इसके दोनों बैरिंग्स को लुब्रिकेट कर दिया है और सील भी लगा ली। आप देख अब हम इसके बैक साइड वाले बैरिंग को लगाएंगे और उसको लगाने का एक सही तरीका बताऊंगा। इसके लिए आपने इसकी जो शाफ्ट है इस पर इस बैरिंग को रखना है और उसके बाद आपने यहाँ पर प्लास रखना है और हथौड़े से हल्का ठोकना है। याद रहे, अगर आप प्लास रखे बिना इसे ठोकेंगे तो आपका बैरिंग डैमेज हो जाएगा और वो बाद में जाम भी करेगा और नॉइस भी पैदा करेगा। इसलिए आप इसे ध्यान से देखें। जैसे मैंने प्लास रखा है और उसके बाद हथौड़े से धीरे धीरे इसे ठोका है। आप भी इसे ऐसे ही लगाएं। इसके बाद बैरिंग पर भी थोड़ा तेल लगा दें और साथ ही इसके पीछे वाले ढक्कन में भी तेल लगा दें, जिससे कि बैरिंग को जंग ना लगे और इसे निकालने और लगाने में भी ज़्यादा परेशानी ना हो। स्टार्टर में लगा देंगे, उससे पहले इसे अच्छी तरह से साफ़ कर लें और इसे धीरे धीरे से लगाएं, नहीं तो आपका स्टार्टर डैमेज हो जाएगा। इसे बहुत ध्यान से लगाना होता है, नहीं तो आपकी वाइंडिंग भी ख़राब हो सकती है। इसे लगाने के बाद आप इसकी बैक साइड पर भी तेल लगाएं और फ्रंट साइड पर भी, क्योंकि यहाँ पर ये आपस में जॉइंट होते हैं और अगर आप तेल लगाएंगे तो यहाँ पर जंग भी नहीं लगेगा और ये आसानी से खुल भी जाया करेंगे और बंद भी हो जाएंगे। ऐसा ही मैं इसके पीछे के ढक्कन पर भी तेल लगा रहा हूँ, जिससे कि ये आसानी से लग जाए और अगली बार जब मैं मोटर को खोलूँ तो कोई ज़्यादा दिक्कत ना हो। पीछे के ढक्कन को लगाने के लिए अपनी मोटर को उल्टा कर दें और उसके बाद इस ढक्कन को रखें। इसे रखने के बाद आप इसके जो होल्स होते हैं
जहाँ पर इसके स्टड लगते हैं उन्हें आपस में पेयर कर लें और उसके बाद इसे हल्का से चोट लगाएं, ज़्यादा जोर से ना लगाएं क्योंकि इसके नीचे बेरिंग होते हैं। और उसके बाद आप इसे हाथ से घुमाकर देख सकते हैं। और अगर ये जाम हो रहा हो तो आप इसे थोड़ा मार कर थोड़े से सेट कर सकते हैं जिससे इसका जाम खुल जाएगा। क्योंकि ये जो होता है ढक्कन, इसको कई बार थोड़ा सा सेट होने में प्रॉब्लम आती है, इसलिए उसे ऊपर या नीचे की ओर मारकर सेट करना पड़ता है। पर आप ज़्यादा ज़ोर से मत चोट लगाइएगा जिससे कि ये डैमेज हो जाए। इसके बाद आप इस शाफ्ट को घुमाकर देखिएगा और आप चाहे तो इसे बिजली में लगाकर चेक भी कर सकते हैं। अगर ये ढीली है तो स्टड लगाकर ही चेक करें क्योंकि कई बार मोटर खुल भी सकती है अगर उसके ऊपर स्टड ना लगाए हों। अब हम इसके स्टड लगा देंगे और मोटर को बंद कर रहे हैं और ये काफ़ी अच्छी घूम रही है। आगे से काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरह से चल रही है। आप देख सकते हैं मोटर हमने चला ली है। इसकी आवाज़ काफ़ी कम है और इसका जाम भी ख़त्म हो चुका है और हमने घर पर ही इसके बेरिंग को लुब्रिकेट किया है और इसकी नॉइज़ को भी कम कर दिया है। अब हम मोटर की बैक पैनल पर पंखा लगा रहे हैं और इसे बंद कर देंगे और अब ये रेडी फॉर यूज़ है, यानी कि हम इसे काम में ला सकते हैं और ये पूरी तरह बंद हो गई है। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी। और अगर मन में कोई सवाल है तो कमेंट द्वारा पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।